आसमान के बहुत ऊंचे नीले आंगन में सफेद सफेद बादलों के बीच एक नन्ही बारिश की बूंद रहती थी। उसका नाम था बिंदु। बिंदु बाकी बूंदों से थोड़ी अलग थी। उसे सिर्फ गिरना नहीं था, उसे कुछ अच्छा करना था। हर दिन वो बादलों के किनारे खड़ी होकर नीचे झांकती। वो धरती को देखती, कहीं सूखी जमीन, कहीं मुरझाए पेड़, कहीं प्यासे पक्षी और कहीं बच्चे जो बारिश का इंतजार कर रहे थे। बिंदु का दिल भर आता। वो बादल माँ से बोली, माँ, धरती कितनी उदास लग रही है, क्या मैं वहाँ जाकर उसकी मदद कर सकती हूँ? बादल माँ मुस्कुराईं। उन्होंने प्यार से बिंदु को सहलाया और कहा, हर बूंद का अपना समय होता है बेटा, जब हवा तुम्हें बुलाएगी तब जाना। एक दिन आसमान गहरा हो गया, बादल गरजने लगे, बिजली चमकी और ठंडी हवा ने धीरे से फुसफुसाया। बिंदु, अब उड़ने का समय है। बिंदु थोड़ा कांपी। नीचे बहुत दूर धरती थी, लेकिन उसने हिम्मत जुटाई। उसने आंखें बंद की और खुद को हवा के हवाले कर दिया। जैसे ही बिंदु धरती पर गिरी, छप, वो सूखी फटी हुई मिट्टी में समा गई। मिट्टी ने राहत की सांस ली। आह, कितने दिनों से प्यास लगी थी, मिट्टी बोली। बिंदु को लगा जैसे उसने किसी को जिंदा कर दिया हो। उसके चारों ओर से सौंधी सौंधी खुशबू फैल गई और मिट्टी में छुपे बीज धीरे धीरे जागने लगे। अगली बूंद बनकर बिंदु पत्तों पर जा गिरी। हरे पत्ते झूम उठे। पेड़ ने कहा, नन्ही बूंद, तुम मेरे लिए अमृत हो। बिंदु ने देखा सूखे पत्ते फिर से हरे हो रहे थे, डालियां ताज़ा सांस ले रही थी। फिर बिंदु एक गुलाबी फूल की पंखुड़ी पर ठहरी। फूल धीरे धीरे खिल उठा। मधुमक्खियां गुनगुनाने लगीं, तितलियां नाचने लगीं। फूल बोला, तुमने मेरी सुंदरता लौटा दी। बिंदु मुस्कुराई। थोड़ा आगे बढ़कर बिंदु एक प्यासे गौरैया के पंख पर गिरी। गौरैया ने चोंच खोली और बिंदु उसके गले से उतर गई। चू चू, गौरैया खुशी से बोली, आज तो मेरी जान बच गई। बिंदु का दिल खुशी से भर गया। बारिश तेज हो गई। बिंदु अब अकेली नहीं थी, वो हजारों बूंदों के साथ मिलकर गिर रही थी। नीचे बच्चों का झुंड था। वे बारिश में नाच रहे थे, कागज की नाव चला रहे थे और हंसते हंसते आसमान को धन्यवाद कह रहे थे। एक बच्चे के गाल पर बिंदु गिरी। बच्चा बोला, माँ, बारिश। बिंदु को लगा जैसे वो किसी की मुस्कान बन गई हो। बारिश रुकने लगी। बिंदु धीरे धीरे बहते हुए एक छोटी धारा में पहुंची। फिर वो एक नदी में बदल गई। अब वो अकेली नहीं थी, वो लाखों बूंदों के साथ मिलकर नदी बन चुकी थी, जो खेतों को सींचती, गांवों को जीवन देती और आगे चलकर सागर से मिल जाती। नदी ने गर्व से कहा, देखो बिंदु, छोटी सी बूंद होकर भी तुम जीवन बन गई। समुद्र में मिलते समय बिंदु ने आखिरी बार सोचा, मैं छोटी थी लेकिन मेरा काम बड़ा था। और तभी सूरज निकला। उसकी किरणों ने बिंदु को फिर से भाप बना दिया। अब वो फिर आसमान में थी, एक नई यात्रा के लिए तैयार। Hey guys, please subscribe my channel and support me. Don't forget to click the bell icon.